राजस्थान के पाली से इस वक्त की बड़ी खबर। सोजत रोड रेलवे स्टेशन पहुंचे डीआरएम भूतड़ा। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत 21 करोड़ 20 लाख की लागत से सोजत रोड रेलवे स्टेशन का कायाकल्प किया जा रहा है, जिसका जायजा लेने अजमेर डीआरएम राजू भूतड़ा ने आज अवलोकन कर अधिकारियों को उचित दिशा निर्देश दिए। डीआरएम ने प्लेटफॉर्म नंबर 2 और 1 पर बने हुए कार्यालयों, वेटिंग रूम सहित चल रहे निर्माण कार्यों का जायजा लिया।